बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सऊद पंजाब वेदर 357 में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। अगले एक हफ़्ते तक मुल्क भर का मौसम कैसा रहने वाला है, तफसीली जायज़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं अगले 24 घंटों की। तो अगले 24 घंटों के दौरान मुल्क के ज़्यादातर वस्ती और शुमाली इलाकों में बारिश का इम्कान मौजूद है। इसके अलावा मगरबी इलाकों में भी बारिश के इम्कान मौजूद हैं। अगर जनूब मशरक़ी इलाकों की बात की जाए, जिसमें जनूबी पंजाब के इंतहाई जनूबी इलाके, जिसमें बहावलनगर, बहावलपुर के इलाके शामिल हैं। अगर बात की जाए सिंध की, तो इसके अलावा उमरकोट, नंगर पारकर, थर पारकर, इस्लामकोट, मिट्ठी, इसके अलावा साहिली इलाके बदीन, ठट्ठा, केटी बंदर, कराची के इलाकों में अगले 24 घंटों के दौरान कहीं हल्की, कहीं मोतदिल और कहीं तेज़ बारिश का इम्कान मौजूद है। आज भी दिन के वक्त बहावलपुर और बहावलनगर के मुख्तलिफ इलाकों से बारिश की इतलात मौसूल हुई। पिछले 24 घंटों के दौरान मुल्क के वस्ती और शुमाली इलाकों में बेशतर मकामात पर बारिश हुई। इसके अलावा अगर बलूचिस्तान की बात की जाए, तो बलूचिस्तान के भी मुख्तलिफ इलाकों में बारिश देखने को मिली। अगर देखा जाए तो इस वक्त बहिरा बंगाल और अरब सागर से भरपूर नमी वाली हवाएं पाकिस्तान के शुमाली और वस्ती इलाकों तक पहुँच रही हैं, जो कि अगले 24 घंटों के दौरान भी मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिशों का सबब बनेंगी। पिछले 24 घंटों के दौरान पंजाब में सबसे ज़्यादा बारिश लाहौर में रिकॉर्ड की गई, जो कि एयरपोर्ट के मकाम पर हुई 65 मिलीमीटर। इसके अलावा जहलम, सियालकोट, फैसलाबाद, सरगोधा और चकवाल के इलाकों में भी अक्सर मकामात पर बारिश देखने को मिली। रावलपिंडी और इस्लामाबाद, अटक, वाह कैंट के इलाकों में भी बेशतर मकामात पर मोतदिल से तेज़ बारिश देखने को मिली। इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा के भी बेशतर इलाकों में बारिश हुई। सबसे ज़्यादा बारिश मालन जब्बा में तकरीबन 39 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। इसके अलावा बालाकोट में 33 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। बलूचिस्तान में अगर बात की जाए तो क्वेटा में सबसे ज़्यादा बारिश हुई। अगर बाकी इलाकों की बात की जाए, जिसमें गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में भी अक्सर मकामात पर बारिश देखने को मिली। अगर अगले 24 घंटों का देखा जाए, तो अगले 24 घंटों के दौरान भी मुल्क के वस्ती और शुमाली इलाकों में बेशतर मकामात पर बारिश के इम्कानात मौजूद हैं। लेकिन अगर जो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के बॉर्डर के मकामात हैं, जिसमें अटक, वाह कैंट, इसके अलावा बालाकोट, इसके साथ साथ हरीपुर के इलाके शामिल हैं, यहाँ पर अगले 24 घंटों के दौरान भी मूसलाधार बारिश का इम्कान मौजूद है। इसके अलावा अगर बात की जाए कोह सुलेमान की, तो कोह सुलेमान पर भी बेशतर मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान मौजूद है, जिसमें बलूचिस्तान के बेशतर शुमाल मशरकी इलाके शामिल हैं, जिसमें बारखान, कोलू, डेरा बुगटी, सुई, सिब्बी, इसके अलावा ज़ियारत, योब किला, सैफुल्ला किला, अब्दुल्ला, हरनाई के इलाके शामिल हैं। इन इलाकों में बारिश का इम्कान मौजूद है। अगर खुजदार और बेला के इलाकों की बात की जाए, तहसील वड, ओस्ता मोहम्मद के इलाकों की बात की जाए, तो इन इलाकों में भी बारिश के अच्छे इम्कानात मौजूद हैं। इसके अलावा गवादर, पिसनी और माड़ा के इलाकों में भी मोतदिल से तेज़ बारिश चंद एक इलाकों में देखने को मिल सकती है, लेकिन हल्की से मोतदिल बारिश अक्सर इलाकों में देखने को मिलेगी। अगर बात की जाए सिंध की, तो सिंध के बलाई और जो जनूबी इलाके हैं, बलाई और जनूबी इलाके, जिसमें जैकबाबाद, दादू, जोही, वही पांदी, मोरो, महर, इसके अलावा घोटकी और आसपास के इलाके शामिल हैं। इन इलाकों में अक्सर मकामात पर तेज़ से मूसलाधार बारिश का इम्कान मौजूद है। इसके अलावा कराची, ठट्ठा, बदीन, केटी बंदर और मिट्ठी, नंगर पारकर और थर पारकर के इलाकों में अक्सर मकामात पर बारिश का इम्कान मौजूद है। अगले हफ्ते के दौरान भी इन इलाकों में बारिश के इम्कानात मौजूद हैं। इसके बारे में हम तफसील से फिर आपको आगे चल के बताते हैं। अगर बात की जाए पंजाब के जनूबी इलाकों की, तो पंजाब के जनूबी इलाकों में आज भी बारिश देखने को मिली, जिसमें बहावलपुर और बहावलनगर के इलाके शामिल हैं। तो अगले 24 घंटों के दौरान भी इन इलाकों में बाज़ मकामात पर बारिश का इम्कान मौजूद है। आज बहावलपुर में अच्छी बारिश देखने को मिली। अगर बात की जाए इसके अलावा गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर की, तो गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर के तकरीबन बेशतर मकामात पर अगले 24 घंटों के दौरान भी मोतदिल से तेज़ बारिश का इम्कान मौजूद है। चंद जनूबी इलाकों में बारिश की मिकदार शदीद भी रह सकती है, लेकिन ये थोड़े दौराने के लिए होगी, लंबे वक्त के लिए यहाँ पर मूसलाधार या तेज़ बारिश का इम्कान मौजूद नहीं है। मोतदिल बारिश तकरीबन लंबे वक्फे से जारी रह सकती है। अगर बात की जाए अगले हफ्ते के दौरान की, तो अगले हफ्ते के दौरान मुल्क के तकरीबन जो शुमाली और वस्ती इलाके हैं, इनमें मूसलाधार बारिशों का इम्कान मौजूद है। इसके अलावा आज से ही एक कमज़ोर सिस्टम कराची
हैदराबाद, ठट्ठा, बदीन और नंगर पार्कर के इलाकों को मुतासर करेगा, जिसमें अगले हफ्ते के दौरान सांगड़, खैरपुर, मीरा से इसके अलावा नंगर पार्कर, उमरकोट, इस्लाम कोट, मिट्ठी, ठट्ठा, बदीन, केटी बंदर, कराची, इन इलाकों में अच्छी बारिश देखने को मिलेगी। जबकि साहली इलाकों में, जो बलूचिस्तान के साहली इलाके हैं, जिसमें गवादर, पिसनी और माड़ा, जीवनी के इलाके शामिल हैं, इन इलाकों में बारिश के इम्कानात मौजूद रहेंगे। अगले हफ्ते के दौरान बेला, खुजदार, तहसील वड, बारखान, कोलू, डेरा बुगटी, सुई, सिब्बी, योब, किला सैफुल्ला, किला अब्दुल्ला, हरनाई, इन इलाकों में भी बारिश का इम्कान मौजूद रहेगा। जबकि क्वेटा के भी चंद इलाकों में अच्छी बारिश देखने को मिलेगी। अगर बात की जाए बलूचिस्तान के बाद खैबर पख्तूनख्वा की, तो अगले हफ्ते के दौरान खैबर पख्तूनख्वा के भी शुमाली इलाकों में बेशतर मकामात पर मूसलाधार बारिशों का इम्कान मौजूद है, जिसमें मानसहरा, सवाबी, इसके अलावा हरीपुर, एबडाबाद, बालाकोट, मालम जब्बा, चित्राल, दीर दरोश के इलाके शामिल हैं, पाड़ा, चनार। इसके अलावा अगर बात की जाए बाकी इलाकों की, जिसमें पिशावर, चिराट, पब्बी, डेरा इस्माइल खान के इलाकों में भी बारिश के इम्कानात अगले 24 घंटों के दौरान भी चंद एक इलाकों में मौजूद हैं और अगले हफ्ते के दौरान भी इन इलाकों में अच्छी बारिश देखने को मिलेगी। अगर कश्मीर की बात की जाए तो अगले एक हफ्ते के दौरान भी इन इलाकों में वक्फे से बारिश का इम्कान मौजूद रहेगा। रावलपिंडी और इस्लामाबाद में अगले 2 से 3 दिन के दौरान इन इलाकों में अर्बन फ्लडिंग का ख़तरा भी मौजूद है, क्योंकि इन इलाकों में शदीद बारिश का इम्कान मौजूद है। तकरीबन एक ही रात और दिन में तकरीबन 50 से ऊपर 50 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश इन इलाकों में रिकॉर्ड हो सकती है। अगर बात की जाए जनूबी पंजाब की, तो जनूबी पंजाब के जो इलाके हैं, जिसमें कसूर, बहावल नगर, इसके अलावा झंग और भक्खर, मियाँ वाली, इन इलाकों में अच्छी बारिश के इम्कानात अगले 2 दिन के दौरान भी मौजूद हैं। तकरीबन अगले एक हफ्ते तक इन इलाकों में वक्फे से चंद एक इलाकों में बारिश का इम्कान मौजूद रहेगा। अगर मुल्तान, मुजफ्फरगढ़, डेरा गाजी खान, लिया, तोसा, वोवा, फतेहपुर, अलीपुर, जतोई, इन इलाकों की बात कीजिए तो इन इलाकों में चंद एक मकामात पर बारिश देखने को मिल सकती है। अगर बात कीजिए बाकी इलाकों की, जिसमें फैसलाबाद, नारोवाल, पिसरोर, जफ़रवाल, मुरीद के, जैलम, सियालकोट, लाहौर, वाहगा, हाफिज़ाबाद, चिन्योट, मियाँ चन्नू, खानेवाल और बुरेवाला, आरिफ वाला, इसके अलावा अगर बात की जाए सरगोधा, चकवाल, तलगंग, कलर कहार, झंग, फतेह जंग, 18 हज़ारी, मंडी बहावुद्दीन, जहलम, तहसील बरनाला, गुजर खान, गुजरात, गुजरांवाला के इलाके शामिल हैं। इन इलाकों में अक्सर मकामात पर बारिश का इम्कान मौजूद रहेगा। भलवाल के इलाकों में भी अगले 24 घंटों के दौरान अच्छी बारिश के इम्कानात मौजूद हैं और अगले हफ्ते के दौरान भी इन इलाकों में वक्फे से बारिश का इम्कान मौजूद रहेगा। हवाओं की सूरत में तकरीबन इनकी रफ्तार, आंधी की सूरत में हवाओं की रफ्तार तकरीबन 70 से 90 किलोमीटर फ़ी घंटा के दरमियान तक रह सकती है और बाज़ मकामात पर शदीद मौसमी सूरत हाल पैदा होने से हवाओं की रफ्तार 100 किलोमीटर फ़ी घंटा तक भी पहुंच जाने का इम्कान मौजूद है, जिसकी वजह मगरबी सिस्टम का मानसून हवाओं के साथ मिलाप है। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक और शेयर कीजिए। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दुआओं में याद रखिए। अल्लाह निगहबान।